अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हकीम अहमद यूट्यूब चैनल के तमाम देखने और सुनने वालों का शुक्रिया। प्यारे दोस्तों भाइयों, आज आप लोगों के लिए खांसी, नज़ला और ज़ुकाम की एक बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी लेकर हाजिर हुआ हूँ दोस्तों। क्योंकि सर्दी का मौसम चल रहा है और सर्दी के मौसम में जो सबसे ज़्यादा बीमारियाँ होती है वो होती है कि खांसी, नज़ला और ज़ुकाम। दोस्तों, खांसी और नज़ला ज़ुकाम जो होता है ये एक नॉर्मल सी बीमारी है, लेकिन इसके जो इफ़ेक्ट होते हैं वो बहुत बड़े हो जाते हैं। जैसे अगर आपको नज़ला हो जाता है तो नज़ले का जो इफ़ेक्ट होता है वो आपके बालों पर पड़ता है। नज़ला होने के बाद आपके बाल सफ़ेद होने लगते हैं। इसी तरह से खांसी होने के बाद आपका बलगम जमा हो जाता है और बलगम से आपके बहुत सारी बीमारियां बनती है। तो दोस्तों, अगर आप इनको पूरी तरह से ठीक करना चाहते हैं, पूरी तरह से आप सही होना चाहते हैं, तो मैं आज आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा कि सिर्फ 2 या 3 दिन के अंदर वो आपको पूरी तरह से ठीक कर देगा। और दोस्तों, आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा कि अगर आप मच्छरों से परेशान हैं तो आप मच्छरों को भगाने का एक बहुत अच्छा तरीका बताऊंगा। क्योंकि इन दिनों के जो मच्छर होते हैं, अगर वो आपके काट लेते हैं तो आपको बीमार बना देते हैं। जैसे इन दिनों में सबसे ज़्यादा जो बीमारियां चलती है वो चलती है डेंगू मच्छर की। दोस्तों, अगर आपके घर में मच्छर है और सर्दी आने के बाद भी जाने का नाम नहीं ले रहे हैं, तो मैं आज आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे मच्छर बहुत ही आसानी से आपसे दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, उसके बाद बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको खांसी, नज़ले और ज़ुकाम के लिए एक रेमेडी बता देता हूँ। दोस्तों, इसमें आपको सबसे पहली चीज़ जो लेनी है वो कलौंजी का पाउडर लेना है। कलौंजी का पाउडर आपको कहीं पर भी बड़ी आसानी से मिल जाएगा। और दूसरी चीज़ आपने इसमें लेना है सरसों का तेल। अगर आपको सरसों का तेल मिल जाता है, वैसे तो आपको बड़ी आसानी से मिल जाएगा, अगर आपको नहीं मिलता तो आप इसमें जैतून का तेल भी ले सकते हैं। दोस्तों, ये दोनों तेलों में से आपने कोई सा भी तेल ले लेना है और उसके बाद आपने जो कलौंजी का पाउडर है, तेल को गरम कर लेना है। गरम करने के बाद किसी फ्राई पैन में गरम करने के बाद आपने उसमें कलौंजी का पाउडर ऐड कर देना है और उसको अच्छी तरह से तेल में पकाना है। दोस्तों, आपने इतना पकाना है कि तेल का जो रंग है वो काला सा जब हल्का सा हो जाए तो आपने उसको छोड़ देना है। दोस्तों, कुछ ही देर में तेल का रंग आप जब काला हो जाएगा तो आपने उसको किसी चीज़ में छान कर अलग रख देना है और इसको ठंडा होने के लिए रख देना है। दोस्तों, अब आपने इस्तेमाल किस तरह से करना है, आपने रात को सोने से पहले अपने दोनों नाक नक्सूरों में, जो नाक के नक्सूरे होते हैं, एक एक नक्सूरे में आपने एक एक बूंद डाल लेनी है। इससे आपकी नाक जो पूरी रात बंद नहीं रहेगी। अगर आपको नज़ला हो रहा है तो पूरी रात आपकी नाक बंद नहीं रहेगी और आपके दिमाग को भी अच्छा महसूस होगा। और दोस्तों, आप ये 2 से 3 दिन तक जब करेंगे तो आपका पूरी तरह से नज़ला और खांसी और ज़ुकाम ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इसी तरह से अगर आप मच्छरों से परेशान हैं तो मच्छरों के लिए मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त टिप बता रहा हूँ। दोस्तों, आजकल के जो मच्छर होते हैं जो सर्दियों में जाने का नाम नहीं लेते, आपको तरह तरह से परेशान करते हैं, रूम में इधर उधर छुपे रहते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके मच्छर कहीं पर भी छुप रहे हैं, किसी भी रूम में छुप रहे हैं, अपने इसके लिए जो लेना है वो कपूर लेना है। कपूर को आपने लेकर जिस रूम में आपको मच्छर परेशान कर रहे हैं उस रूम में कपूर को जला देना है। कपूर को जलाने के बाद आपने रूम से बाहर हो जाना है। उसके कुछ देर बाद जब कपूर जल जाए तो आपने रूम में आ जाना है। आपको रूम में धुआं ही धुआं मिलेगा। दोस्तों, धुआं जब आपको मिलेगा तो आप देखेंगे कि जो मच्छर थे वो मर चुके हैं और नीचे पड़े हुए हैं। दोस्तों, ये सबसे अच्छी ट्रिक है मच्छरों को भगाने की। तो दोस्तों, ये दोनों चीज़ें जो मैंने आपको बताई, दोनों ट्रिक आपको बताई, दोनों रेमेडी आपको बताई, अगर आपको ये दोनों रेमेडी पसंद आई तो हमें ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें।